मेरे नबी ने फरमाया, अजीब बात हदीस, मेरे नबी ने फरमाया मेरा उम्मती मर्द औरत बशर है, इंसान है, सबसे गुनाह हो सकता है और बड़े से बड़ा गुनाह हो सकता है, लेकिन दो गुनाह की मैं तवक्को नहीं रखता। सुनो, अपने नबी की उम्मीद देखो। आपने फरमाया मुझे उम्मीद है मेरा उम्मती दो गुनाह नहीं करेगा, बाकी जो मर्जी करे, दो नहीं करेगा, एक झूठ कभी नहीं बोलेगा, एक धोखा कभी नहीं देगा।